हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो बताइए आप लोग क्या कर रहे हैं। बताइए आप लोग क्या क्या कर रहे हैं। मेरे ख्याल से आप लोग चाय नाश्ता कर रहे होंगे। ठीक है, मैं भी अभी चाय नाश्ता बनाने के चक्कर में हूँ। तो आप बस बताइए कि आप लोग कैसे हैं। मेरे ख्याल से स्वस्थ मस्त फिट होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। फिट रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, फिट रहिए। देखिए चाय का कलर देखिए, आधी गोल की मसाला चाय बन रहा है, आधी गोल की डाल के पका रही हूँ। बहुत देरी लगता है चाय को पकाने में। तो कौन कौन पीजिएगा कमेंट करिए, आइए हमारे घर पर, हम चाय पियाएंगे। तो बताइए। देखिए अभी सुबह सुबह का टाइम है। अगले वीडियो में फिर मिलती हूँ। सब खुश रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, चुस्त रहिए। और देखिए मैं एगो डोगी को जो पाली हूँ, देखिए घूर घाड़ के आ गया। इसको छोड़ देते सुबह सुबह घूरने के लिए। कहाँ गया था? हाँ, इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आओ ना रे। कहाँ गया था रे सुबह सुबह? देखिए इसको, देखिए कौन सा जाति का डोगी है बताइए आप लोग। हमको इन लोग का जाति पता नहीं है। दिखाऊंगी 4 ठो बिल्ली के, चलिए दिखा रही हूँ अभी क्या हरकत करता है लोग। आ आ आय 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 आय, इसको मार रहा है, इसको मार रहा है। मारेगा मत। देखिए कहाँ भाग रहा है सुबह सुबह। चल चल, मार देगा कुत्ता, चल छोड़। अरे देखिए